وسلاما على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بشير النذير هاشمي مكرم عطوف رؤوف من يسمى بأحمد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كنت نبيا وآدم بين الماء والطين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فإني عند الله لمكتوب خاتم النبيين وآدم لمنجدل في طينته اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلة صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب इको बंद कर दे चंगी गल बिरादरा ने अहलो सुन्नत वल जमात एक अर्ज तो मेरी ये है तुहाडे सामने तुहाडे जज्बात बड़े काबिले कदर है वक्त दी नजाकत दा ख्याल ये है कि नारे नहीं लाने जिहड़े लग गए वो लग गए हुण तुसां नारा नहीं बस गल सुन दे आओ ताकि तुहाडी जान ही मेरे नाल छुटे ते मेरी मेरे नाल छुटे मौजू बड़ा सोहना भाई आसिफ उस्मानी दिता चे मुनाजिर इस्लाम हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब देख गए मेरा दिल ये इसे थोड़ा जिहा ढोरिए हाजी साहब तक कोई प्रोग्राम हो रहा है मैं कुछ होर प्रोग्राम लाया आया इत्थे बह के कुछ होर बन गया चलो सारे की गल थोड़ी थोड़ी रला मिला ली साहब ना मैनू सुक्का इंजे वजन दी हो बगैर अपना माफ जमीर बयान करें ना हाजी साहब की गल छुड़ने आते ना मुफ्ती साहब का दित होया मौजूद गल समझ आती पी तवज्जो रखो तो गल ते मेरे पल्ले ही पौसी तो कोई तुहाडे पल्ले ही पौसी मैं अपनी एक गल बात जो तवज्जो फरमाइशो तो इंशाअल्लाह बड़ा फायदा दरूद पाक अल्लाहुम्म सल्ली व सल्लम अला हबीबी रसूल मुफ्ती साहब ने सहाबा की अजमत के हवाले नाल एक मजमून असाडे तुहाडे ज़हन च जमा छोड़िया है कि अगर बंदा उन्ना शख्सियात नूं कंड कर लए ते वत अग्गा अपण नहीं सकदा जिस भी अपणना है आखरत दी जिंदगी च कामयाबी लैणी है उस नूं अपना रुख इन्ना पाक नफूस दर करना पे सिर्फ रुख कीतियां गल नहीं बननी बल्कि अपनी जिंदगी दी सलाहियतां भी इन्हां दे इक्तदा इना दे पिछे चलन दे लामनियां पवनियां ए सारा कुछ मजमून हजरत मुफ्ती साहब तुहानु समझाया मैं इथों गल टोलनी है मैं एक वक्त नवी बुनियाद बनना लाजा उस बुनियाद ते लगसी ते लाजा वक्त तकरीब ते ते तू मगरिब दा टाइम ही हो जावणा अजा तू असर ही काय नहीं पड़े हैं के ओ शेखुल इस्लाम आके तू सही पढ़ी बैठो ते मैं पढ़ी हैं एक शेखुल इस्लाम बोलिया वा आई तो उस लाहौर कट किया लोगों त्रै बजे साड़ लियो से आप मियां गल है मैं तो असर पढ़ के आया तो तू सब पढ़ी बैठे उस तू पूछो भाई त्रै बजे केड़ी असर पता है
ਉਹ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰਲਾ ਕੇ ਉਸ ਪਹਾੜੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜ਼ੋਰ ਵਾਲੇ ਪਹਾੜ ਆਏ ਹੋਏ ਉਹ ਕਈ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ੋਰ ਤੇ ਅਸਰ ਰਲਾ ਕੇ ਪੜਦੇ ਹੈ ਮਤਲਬ ਉਦੋਂ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਵੀ ਆ ਕਿ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵੰਦ ਆਪਣ ਜੰਨਤ ਤਾਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਤਾਈ ਅਪੜਨਾ ਹੈ ਤੇ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਕੀਦਿਆਰ ਬਣਾਈਏ ਤੇ ਆਪਣੇ ਅਮਲ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਮਲ ਨਾਲ ਬਣਾਈਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੋਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹੋਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਖਲੋਵੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਮੂੰਹ ਕਾਬੇ ਦੇ ਤੇ ਉਸ ਦਾ ਮੂੰਹ ਮਸ਼ਰਕ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਇਹਦੀ ਨਿਮਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਭਾਈ ਤੂੰ ਜੋ ਨਿਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਤੇ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਉੱਤੇ ਕਰ ਤੂੰ ਤਾਂ ਕੰਡ ਕੀਤੀ ਗੱਲ ਜਿਹਦੇ ਮੂੰਹ ਇਮਾਮ ਦਾ ਤੇਰਾ ਵੀ ਮੂੰਹ ਉਹਦਾ ਹੀ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਨਿਮਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਅਗਰ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਤੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਮੂੰਹ ਇਮਾਮ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਇਹ ਮੂੰਹ ਪਿੱਛੇ ਕਰਕੇ ਨੀਂਦ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਿਮਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਕਿਉਂ ਇਹ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪਿੱਛੂ ਖਲੋਤਾ ਆਈ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮੂੰਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਇਮਾਮ ਦੀ ਸਿਮਤ ਆਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹਦੇ ਮੂੰਹ ਇਮਾਮ ਦਾ ਇਹਦਾ ਵੀ ਸਹਾਬਾ ਉਮਤ ਦੇ ਇਮਾਮ ਤੇ ਮੁਕਤਦਾ ਤੇ ਪੇਸ਼ਵਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਅਕੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਾਨੂੰ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਬੁਖਾਰੀ ਜਿਲਦ ਅਵਲ ਸਫਾ 519 ਤੇ 20 ਤੇ ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਨਕਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਬੁਖਾਰੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਕਾਫਿਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਗਲੇ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਦਰ ਵੱਲ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਵੱਲ ਦਿੰਦਾ ਖਲੋਤਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮੁਬਾਰਕ ਸੁਰਖ ਹੁੰਦਾ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਅੱਗੇ ਹੋਏ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਰਾ ਹਟਾਇਆ ਉਹਨੇ ਔਰ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਅਤਕਤੁਲੂਨਾ ਰਜੁਲਨ ਅਨ ਯਕੂਨਾ ਰੱਬੀ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਇਨਸਾਨ ਮਰਦ ਨੂੰ ਤੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਰਿੰਦਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆਦਾ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅੱਲਾਹ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖੇ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਿਆ ਬੋਲੋ ਰਜੁਲ ਆਖਿਆ ਰਜੁਲ ਅਰਬੀ ਵਿੱਚ ਮਰਦ ਨੂੰ ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਬਿਜਲੀ ਲੱਗੀ ਪਤਾ ਚਲੋ ਮੀਆਂ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਸਪੀਕਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਵਗੇ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਹਦੀਸੇ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم واسطے کے لفظ استعمال کیتا بولو رجل آدن مرد کینو آدن مرد انسان انساناں دے وچوں جڑے مرد ہوندن اونوں رجل سڈن دے توجہ رکھی میرے دل رجل بشر انسان اے سارے معنی انہاں لفظاں دے قریب قریب تقریباً ہی کوئی معنی ہے انسان تے بشر دا فرق جیڑا انسان ہے اوہ بشر ہے جیڑا بشر ہے اوہ توجہ رکھی میں آکھیا کہ میرا دوست سیدنا ابو بکر صدیق تھا امام الانبیاء سرور کون و مکان راحت دو جہان رحمت ہر زمان صلی اللہ علیہ وسلم درود پڑھنے آؤ اگے اس پالٹی نو شک کے کہ درود نہیں پڑھتے او حضرت میاں درود تے منکر میں کہ نہیں او میاں اسا درود تے منکر نہیں جتنا درود اسا پڑھنے آ اتنا تسا وی نہیں پڑھتے او مینوں آکھن لگا نہیں مولوی تسا تھوڑا پڑھدے ہو تے اسا ڈھیر پڑھدے ہیں توجہ رکھی ایک مولوی دا نام ہے عبدالحمید چشتی خانے وال دا رہن والے اس ایک جاتے بیان کردے آکھیا ادا کہ حضرت امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ تو کہے پوچھیا حضرت حق تے سچ جماعت دی نشانی کیڑی ہے انہاں فرمایا جیڑی جماعت میرے
नाना मोहतरम हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते दरूद ढेर पढ़नी होवे ओ हक ते ओ सी ना जेड़ी घट पढ़े ओ हक ते नो सी। तवज्जो रखी ओ सके मियां असा ढेर पढ़दे हां। मैं आख्या किवें ढेर पढ़दा कोई मैनू भी समझा। ओ सके वेख ला अजान दे नाल सलात मैं पढ़दा तू नहीं पढ़दा। इस वास्ते दरूद मैं ढेर पढ़ना तू नहीं पढ़दा। मैं आख्या यार एक गल तैनू होर दसा आजान दे बारू पढ़दा करो ते विच भी शुरू कर लै ढेर होर बन वई सी विच भी शुरू कर लै। अगर तैनू समझ नहीं आती तकबीर दे शुरू तू पढ़ लिया कर तकबीर दे विच भी पढ़ लिया कर। इमाम नू आख अल्लाह अकबर आखण तू पहले भी त्रै दफा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह आख के पत अल्लाह अकबर आखे जिवें अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह आखे उसने भी चार पांच दफा पढ़ लिया कर ताकि तेरा दरूद ठेर हो जाए। लेकिन यह तू नहीं करता। हो सके मौलवी गल्लां दी लोड़ नहीं। मैं एक बारी सलात अजान नाल तो पढ़ लिया पांच बारी मैं जनाब दिहाड़ी दे विच पढ़ के मेरे सलात की मिकदार ठेरे। मैं कह तवज्जो कर अगर तेरी बात ठीक है कि अजान नाल सलात पढ़ आने दा सलात ठेरे बत चल मंजरुल इस्लाम किराया हिंदुस्तान तो मैं देना वंज के देख ला। अगर तेरे मंजरुल इस्लाम दे विच सलात पड़ी वेंदी रही होवे तो बत आके मैनू पुछ। अगर सलात उठे भी ना होवे बत तैनू इस गल थोड़ा जिहा गौर ते फिक्र करना पौसी। ए मैं अपनी तरफों गल नहीं कर रहा किताब मेरे को मौजूद है नमाजी के पास बावाज़ है बुलंद जिक्र जायज है या नहीं सईद असद की तकरीर इस किताब ते अशरफ जलाली की तकरीर इस किताब ते अशरफ नक्शबंदी की तकरीर इस किताब ते अब्दुल लतीफ मुजद्दी की तकरीर इस किताब ते अबुल खैर जुबैर हैदराबादी के दस्तखत इस किताब ते मुफ्ती अहमद अली सलीलवी के दस्तखत इस किताब ते गुलाम सरवर कादरी की तकरीर इस किताब ते ये लिखा है एक किताब बड़ी बेहतरीन किताब है। इस किताब के सफ़ा 180 नु खोल के वे आता है कि मैं मुस्तफा रजा खान अहमद रजा दे पुत्र दे दौर दे विच 12 दिन मन के ओदी खिदमत दे विच रह के आया। मैं मंजरुल इस्लाम बरेली दे विच अजान तू पहले उच्ची आवाज नाल सलात पढ़ींदी नहीं सुनी। मैं क्या तेरे मंजरुल इस्लाम एक सलात कोई नहीं। एक होर मौलवी उठिया हो सके यार कई दिन मैं भी उठे गुजारे एक मौलवी इन्हां दा आज भी मौजूद है अख्तर रजा खान अल अजहरी जामियतुल अजहर मिसर दा फारिग शुदा है। मैं जी उस कोल वंज के पढ़ता रहा मैं ओदे कोल रहा ओदे दौर दे विच भी मैं अजान तो पहले सलात उठे नहीं सुनी। मैं क्या गल समझ आ गई ए तेरी अजान दे नाल सलात तां बरेली च ही कोई नहीं। और तू दस अगर सलात अजान नाल पढ़न वाले ओ हक ते जमात है बत बरेली वाले तक कोई नू पढ़ दे ओ तो बेईमान मन ओ मन ला के हक ते। अगर तेरी एक दलील ठीक होवे बत चल अगे तू अपनी दलील नु साबित कर मैं तेरी दलील नु तोड़ देसा। एक गल याद रखी एक गल अर्ज करदा पिया फजाइल अमाल मेरे मसलक दी किताब है और अल्लाह रब्बुल आलमीन दी जात नु गवाह बना के आदा पिया। कुरान मुकद्दस तो बाद पूरी दुनिया दे विच सब तो ढेर पढ़न वाली किताब फजाइल अमाल है। चाहे कोई मन्ने ते भावे ना मन्ने सिर अपने नु खल्ले लेकिन याद रख एक गल हर इंसान दे तजर्बे दी है फजाइल अमाल नु मकबूलियत वेख रब ने कितनी दित्ती। फजाइल अमाल वाले दी मकबूलियत वेख रब ने जन्नतुल बकी नसीब कीती है। सुभान अल्लाह इन शोदे नु तो पाबंदी है वाले नहीं जा सकदे। मैं आके क्यों हदीस पाक च नजर आंदा भाई दज्जाल मदीने ना वड़ सकदा। मैं नहीं आख रहा हदीस आदी दज्जाल मदीने मदीना तय्यबा ना आसी। खैर मैं आख्या वेख फदाइल अमाल लिखण वाला आज भी मदीना तय्यबा जन्नतुल बकीए च आराम फरमा रहे और जिस नु तू बेईमान आखे मौलाना खलीलुल मिल्लत व दीन खलील अहमद सहारनपुरी जन्नतुल बकी दे विच आराम फरमा रहे जिस बदरे आलम मेथी नु तू बेईमान आखे ओ बदरे आलम मेथी रहमत कौनैन दे पड़ोस दे विच आराम फरमा रहे तू अपने मौलवी के साडे उलमा भी गिन ले असा तैनू सैकड़े दी तादाद विखा सकने है जेड़ी हरम शरीफ दे विच मदफून है। गल पता चल वई सी पैगंबर दा पड़ोस तैनू नसीब होया या मैनू नसीब होया। सुभान अल्लाह आदत तू ए हक ते मैं प
پر میرے اکابر سرکار دے پڑوس خیر توجہ رکھ میں آکھیا فضائل اعمال ساری دنیا چ قران مقدس تو بعد سب تو ڈھیر پڑی ویندی ہے اس فضائل اعمال دے وچ ہر صفحے تے پاک پیغمبر دی ذات تے درود لکھے ہے صلی اللہ علیہ وسلم درود ہی ہے نا ایک مولوی نو حیضہ چڑھیا اس جناب اپنے ایک چیلے نو سمجھایا تے وانیو میاں ماسٹر امین لگو ہے تے وانی کے ہیڈ ماسٹر لاگ بے درود دا ملکن حضرت اکاڑوی رحمت اللہ علیہ وہ بندہ آیا جی ماسٹر آئی اوسا کیا اپنے ہیڈ ماسٹر نو اے درود نہیں پڑھدا حضرت فرمایا اس حضرت کو سڑ لیا پر تسا درود دے منکر ہو حضرت فرمایا اسا تا درود جے تا نماز ساڈی مکمل نہ ہوے ساڈی جے تا درود نہ پڑھیے تے نماز ہی مکمل نہیں اس ڈٹھا ماسٹر نے ماسٹر نو پھٹی پھٹکے لگ گیا او دا کہ نہیں سا اے نماز دے وچ باہے کے تے پڑھدے کھڑ کے نہیں پڑھدے حضرت فرمایا جھوٹ بولتا ہے اس جس ویلے جنازہ پڑھنے ہیں تے کھڑے ہو کے سرکار دی ذات تے درود پڑھو اللهم صل علی محمد المبارک وسلم اس ہیڈ ماسٹر ڈٹھا اونوں ماسٹر نو بول او لگ نہیں سائیں اے تو پڑھن الصلات و السلام علیک یا رسول اللہ نہیں پڑھتے توجہ ہے حضرت فرمایا اسا اے اوتھوان کے پڑھتے ہیں جتھے کملی والا موجود ہے آقا تشریف فرما ہے توجہ رکھ اے سرکار دے مدینے دا بھی دشمن ہے مدینے والے امام دا بھی دشمن ہے تو پوچھ سے کیویں میں کیا میں منتا کملی والا مدینے وچ تشریف فرما ہے میں اتھو عزت تے عظمت دا دل دے وچ احساس لے کے سرکار دے قدم وچ حاضر ہونا اور اے آدمی نے اتھائی موجود ہے اور تو سدا سو جتھے آقا موجود ہو بن زمین او عظمت علی ہے یا کوئی نہ اگر اے یا عظمت علی ہے تے مدینے دی عظمت تک ہی نہ ختم ہیں اے ادا کہ ایتھ موجود ہے دو طبقے نو بیٹھنا نہیں چاہیدا ایک آدھا جی اتھے بھی نہیں سن دے ایک آدھا ایتھے بھی سن دے میں کہ تیوں بجاون دی وی لوڑ اونوں ونجن دی وی لوڑ جے اتھے نہیں سن دے بس ویندا کیوں بس تیرا معاملہ ختم ہے توجہ رکھ میں عرض کرتا پیا ہوں حضرت نے فرمایا اسا اچھے پڑھ دیا اس کا لاؤ جنا اے اچھے پڑھ دیں اے اچھے نہیں پڑھ دے حضرت فرمایا یار گل سن جھگڑے دی سمجھ آ گئی گل تو اے درود چاہنا میں اچھے پڑھا جتھے تو چاہنا اور اے درود میں اچھے پڑھنا جتھے کملی والا چاہنا اور یاد رکھ اے کملی والے دی منش ہے کہ اے درود میرے قدموں پہ حاضر ہو کے بندہ پڑھے میرے کول کتاب موجود ہے غلام دستگیر قصوری بہت بڑا عالم ہے کہ دے واسطے دعاواں مولوی احمد رضا خان کردا گیا جدی کتاباں تے تقریرا مولوی احمد رضا خان نے لکھیا غلام دستگیر قصوری دا رسالہ ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ او دے صفحہ 3 تے نقل کردا ہے ادا المنقول انہم کانوا یقولون فی تحیت الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ ادا کہ ایک گل صحابہ تو منقول ہے جلے پیغمبر دے قدم وچ آندیاں مت پردیاں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ میں کہ گل مینوں نبی دے صحابہ دے چھڑی جس ویلے کملی والے دے دربار تے آوت اے پڑھ اور جس ویلے دربار تو دور ہو ہٹ کے پڑھنا ہے او دے واسطے چا فضائل اعمال حکایات صحابہ ایک واقعہ حضرت شیخ الحدیث نے نقل کیتا ہے حضرت خبیب دی شہادت اس واقعے دے اندر حضرت شیخ الحدیث نفر اللہ مرکزہ لکھ دے کہ جناب حضرت خبیب نو جس ویلے کافر سولی دیوان لگے سولی سے تنگ دیتا نیزے چاک کے مارن لگے تیر اپنے سیتے کر کے مارن لگے حضرت خبیب نے آخری جملہ کیا یا اللہ میرے کو اور کوئی نہیں جے دے ہاتھ میں اپنا سلام تیرے نبی تک پہنچاوا یا اللہ میرا سلام تو ہی پہنچا چا میں کہ انو ادن اللہم سلم اللہم صل علی محمد و علی آل محمد مبارک وسلم ایتا مطلب اے بن گئی جس ویلے کملی والے دے دروازے تے بند درود آپ پیش کر چلے کملی والے دے دروازے تو دور ہو درود رب نو آ کے او پہنچاوے صحابہ دا ایو طرز تے ایو طریقہ ہے حضرت فرمایا کہ اے آدھا ہے کہ اے درود میں اتھے پڑھا جتھے اے چاہتا ہے کہ میں اے درود اتھے پڑھنا جتھے بولو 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 جتھے کملی والا چاہتا ہے خیر او ماسٹر چپ کر گیا یار اے دی اگو بولو
मेरी किताब फजाइल अमाल पढ़ी भी कायनात सब तू ढेर जावे सुनी भी कायनात सब तू इना दिशो दे फैजान सुन्नत कटी है जानते हो इलियास यत्तार कादरी साहब की एक किताब है फैजान सुन्नत ओनू कथ वट के बेचारा एडी मोटी आई आई कड़ी रह गई है वो हर एडिशन के 5-7 भर के घर का आके नवी बना रहा है ओए अगली तो कोई इतबार कोई नहीं ए जी नबी साई फरमाया मेरी किताब है भाई अगर नबी साई फरमाई दे पर मेरी किताब है नबी जो कट्टी पे क्यों भाई शर्म नु आंदी के नबी आके मेरी किताब है दबा बदली भाई नबी साई खुद किताब नु मुलाहजा फरमा रहे एडी बरकत वाली किताब एडी शान वाली मैं कह यार गल सुन अगर नबी सही आखन के मेरी किताब है पत मैं तेरे तो पूछना तेरे मसलक के उलमा ने इस फैजान सुन्नत के खिलाफ किताब इबलीस के रक्स क्यों लिखी लिखनी चाहिए भाई नबी सही फरमावे ए किताब मेडी है ए किताब चंगी किताब है ए किताब ठीक किताब है बस ऊं तो बाद इन मौलवियों को चाहिदा है ई किताब दे खिलाफ लिखना तू चुप कर वंजना ए तो हुन तक लिख दे खड़े और धड़ा धड़ लिख दे खड़े खैर मैं कह यार एक पासे ओ खड़े एक पासे तबलीगी जमात है और रब दी रब्बुल आलमीन दी कुदरत दा मैं मुशाहिदा देखया है मैं फैजान इना का जरा सुनता से कराची वह भी वहीं डिठा मैं शुजाबाद जरा इना का होता इज्तिमा वह भी वहीं डिठा वेखिए तो सही है कि जड़े बंद मैं क्या मैं वेखिए तो सही जा जा ते चेक उत्तू ला के थले ते चेक करे मत कशल लुकाई वो तुसा राय वेंडी वहीं दे जी हां कभी तुम्हारी चेकिंग की थी ईमान वेखो इनादा ईमान वत कैमरे जगह जगह पे लाए थोड़ी देर बाद बयान रोक के आदमी ऐ दहशतगर तुझे कैमरे की आंख देख रही भाई इना शोदे नु तो परेशानी एडी लगी इत्तेमा बंद क्यों कर छोड़े इस बात ते किसान सिक्योरिटी कह ली हुकूमत वाके ने सब 3 लाख बंदा दे ना के अस फौजा सारीया बॉर्डर तू हटा के तो कुछ दे इत्तेमा अगरचे किसी नु चंगी ना लगे पर दुनिया दे सब तू ढेर पड़ी जावे हर सफे ते कई बारी दरूदे पाक लिखे हुए है इस वास्ते मेरा ऐलान है कि मेरे अकाबर ने जो लिखिया है वो सब तू ढेर पढ़िया जावे दरूद सारे तू ढेर साडे लोग पढ़दे पर और एक दलील और याद रख मैं आख्या मेरे नमाजी ढेर है अते किवे ते आख्या मैं आख्या तेरे मसलक दी किताब है किताब दा नाम है दीवाने सालक एदे सफा 45 ते लिखदा है अते के साडे लोग कवालियां करदे ते उर्स करदे जो बंद वाले इल्म पढ़दे ते पढ़ेंदे असाडे काम सिर्फ कवालियां चंदे दिते नजराने दिते पीर साहब का दिल आखे जिस मर्जी खेल वे बच्छा गिने अगली गाल मरी करे तुम पता खैर मैं यार गल सुन मेरे मसलक दी किताब सब तू ढेर पढ़ी जावे ओदे विच दरूद हर सफे ते मौजूद है इस वक्त दरूद हर बंदा ए मानवाई सी जे दियो बंद वाले सब तू ढेर पढ़ दे दूसरी गल याद रख मेरे नमाजी ढेर है मेरे नमाजी ढेर है ओ मियां नमाज विच हर दू रकत तो बाद एक कादा होता है चार रकत च दू वारी आंदा है और दू रकत दी नमाज विच एक वारी आंदा है जेरी चार रकत वाली नमाज होवे उंदे विच एक जुमला आ देवे पहले कादे दे विच अस्सलामु अलैका
बोलो अयुहन नबी जो एक बंदा मैं आखन लगा आदा मौली साहब आज तक ते नाया मनिया ए दरूद दूरू पढ़ना चाहिए ते आज मन्नी बैठा है मैं आख्या मैं ता मन गया उस वेले दा जिस वेले इमामुल अंबिया ने पढ़ाया है मेरी क्या मजाल के मैं इनकार करा लेकिन तेनू गल समझ नहीं आई अदा समझा चा मैं आख्या तवज्जो कर दुनिया दे किसे खित्ते ते बैठ के एक बंदा अपने दूसरे दोस्त नु खत लिखदा है खत दे उत्तू लिखदा है अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुह मैं आख्या यार दस ना ए अपने दोस्त नु खत पिया लिखदा है ए इत्थे बैठा है जनाब जी रमक दे विच एदा दोस्त लंदन बैठा है ए खत लंदन वेंदा पिया है इत्थे बैठ के लिखदा पिया है अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुह क्या ए अपने दोस्त को हर जाते हाजिर नाजिर समझदा है अदा नहीं जी हाजिर नाजिर तो नहीं समझदा मैं का वाला मकसद क्या लिखण दा अदा लिखण दा मकसद है जे वेले डाकिया ई खत को अपना छोड़ो सी ओ वेले अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुह दा जुमला आखना ठीक हो गई सी मैं के गल खत्म हो गई इमामुल अंबिया सरवर कौनो वका राहत दो जह रहमत हर समा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असानु दसाया इन लिल्लाह मलाइकतन सयाहीन फिलर फरिश्ते जमीन दे विच फिर रहे जिथे कोई दुरूद पढ़दा है ओ चाके मेरी खिदमत दे विच पेश कर छुड़ेंगे मैं आख्या मेरा अकीदा मेरे अकाबिर दा अकीदा और इया गल समझ आंदी है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीयो व रहमतुल्लाह व बरकातु जिस वेले मैं पढ़दा मेरे जुमले निकलदे मेरी जुबान चो फरिश्ते उन्ना जुमले नु लेके पाक पैगंबर की खिदमत दे विच पेश कर छुड़ेंगे दो रकत आले कायदे दे विच एक बारी ए पढ़ लिया बच्चे ले चौथी रकात दे कायदे च गया अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीयो व रहमतुल्लाह व बरकातु भी पढ़िया और अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद ए पूरे दिन दे विच तकरीबन 28 मकामात वंदन जिथे एक कमली वाले दी जात ते ए दरूद पढ़ रहा देवबंद वाला मैं के साडी नमाज़ां दी तादाद ढेर है साडी नमाज़ियां दी तादाद ढेर है साडी मस्जिद दे विच आके वेख नमाज़ी ढेर है मालूम होया कि देवबंद वाले दरूद ढेर पढ़दन ए मैं ओ जाई दसेंदा पिया जिथे सारे इंसान इज्तिमाई सूरत दे विच पढ़दन अगे आ मैं आख्या मेरे मदरसे ढेर है तेरे आलम खुदा दे के देवबंद वाले ने मदरसे इन्ना शोदियां दा मदरसा कह नहीं इन्ना दू चार इन्हें रखे तो होए ते खत्म शतम दा प्रोग्राम समझा दे साडे बुजुर्ग हैं काजी अब्दुल रशीद साहब पिंडी दे ओ फरमावण लगे मैं को कम हाई मैं विफाक दा ओ इलाके दे विच मसूल हां मैं को कम हाई मैं इन्हां दे इक मदरसे दे विच चले गया तालिब मैं को वल गया ते कहां जाना है कहां जाना है कहां जाना है मैं बड़ा परेशान थे कि देखो यार कैसे सुलझे तालिब इल्म है कि देखो मैं को गेट जो वड़दिया फट की तही ने कि कहां जाना है कहां जाना है कहां जाना है मैं आका जी नाजिम साहब को मिलना है आ जी वो बैठे हुए मैं बड़ा हैरान हुआ कि गेट से जब अंदर आया तो इन्होंने मुझे फौरन पकड़ा कि कहां जाना है कहां जाना है कहां जाना है और जब मैं आगे इनको बताता हूं कि मैंने नाजिम साहब के पास जाना तो कहते ओ बैठो ये बन के मिल मैं नाजिम को मुझे मसला क्या है मदरसे ढेर है इन्हां दी किताबां ढेर है मैं आख्या अगर बुखारी दी शरह अरबी ज़बान दे विच मौजूद है तेरे कोल कोई नहीं मेरे मसलक दे अकाबरीन ने लिखी है अगर मुस्लिम दे विच मुस्लिम दी शरह अरबी ज़बान चले गए अरबी ज़बान मेरे अकाबर ने लिखी है और तेरे बुखारी पढ़ाई बहुत
बुखारी ते जेड़ा आशिया लगो है ए भी मौलाना कासिम नलोतवी दे हत्ता पांच सिपारे आशिया लगो है ओ आशिया पढ़ लेने बाता ना गुस्ताखे रसूल इल्म मेरे कोल किताबा मेरे कोल सारे फुनून दिया शुरुआत और आशी ए मेरे अकाबर लिख दे गए मुख्तसर उल मानी दा आशिया शेख उल हिंद ने लाया तेरे जुर्रत था मुख्तसर मानी दा आशिया लाके लिखा खैर मैं आके तवज्जो कर इल्म मेरे कोल आ अगर तेरे कोल इल्म नहीं मैं तेनु दसा के ए मदारस दे विच के पढ़ाया वेंदा बुखारी शरीफ एक किताब शुरू होई एक एक सफे ते कई कई हदीसा खलोतियां हर हदीस दे नाल है काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए इबारत पढ़ण वाला भी पढ़ता है सुनण वाले भी पढ़दे उस्ताद भी पढ़दा ते शागिर्द भी पढ़दे मैं आख्या मेरे मदारस देर और बुखारी पढ़ण ते पढ़ावण वाले मुस्लिम पढ़ण ते पढ़ावण वाले तिर्मिज़ी पढ़ण ते पढ़ावण वाले इब्ने माजा मिश्कात तहावी दीगर सारी किताबा पढ़ण ते पढ़ावण वाले ए हर हर हदीस ते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़दे और फैसला तेरे उत्ते के दरूद तू ढेर पढ़ना या मैं ढेर पढ़ना दरूद तो मियां असा पढ़दे आ तू दरूद तो पढ़ना है होर कब तू हाय किताब मेरे को मौजूद है मैं तुम दस छोड़ा मैं तो किसी के दिल च मुगालता रह जावे कि नहीं मौलाना अजान के साथ सो सलात पढ़ते हैं मैं क्या मेरी गल सुन के जामी मैं गल हवाले दे नाल कर रहा बगैर हवाले दे गल नहीं कर रहा अगर कोई बंदा मेरी गल का जवाब देवे इन्ना हवाले का तोड़ पेश करे बस अपनी गल करे अगर मेरे हवाले नु तोड़ ना सके बस अपनी गल करन दा उनू हक नहीं है तवज्जो है ना हो सकता है किसी तकलीफ हो यार मौलवी इवें सब आ गया मैं तो अपने कुछ नहीं आता बैठा मैं तो अपना मसला समझता कि ऐसा क्या है मैं तो थोड़े बारे तक गाल ही कह नहीं की ईमान नाल दसाओ मैं कहीं की ईमान ये गुस्ताख है ये नबी को नहीं मने दे ये सहाबा को नहीं मने दे आवड़ा तो मैं ही पास लेकिन अगर तक की किताब मेरे को मौजूद है मुफ्ती फैज अहमद उवैसी बहावलपुर में लिखने वाला है किताब दलाए अजान से कबल सलातो सलाम सफा 6 पे लिखता है कहता है कि हम अजान के साथ जो सलातो सलाम पढ़ते हैं इसकी वजह क्या है कहता है पहले जमाने में स्पीकर जनाब जी मस्जिदों में आए तो लोग माइक को चेक करने के लिए स्पीकर को चेक करने के लिए कहते हेलो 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 1 2 3 हेलो टेस्टिंग 1 2 3 1 2 3 हमने सोचा मसाजिद में ये बातें नहीं होनी चाहिए कोई ऐसी चीज दरियाफ्त करो कि स्पीकर की नब्ज कभी पता चल जाए इस्लाम कभी बोल वाला हो तो हमने सलातो सलाम शुरू कर दिया ताकि स्पीकर की नब्ज का पता चल जाए और तू स्पीकर की नब्ज चेक करेगा अच्छा एक दसाओ में इनकी नब्ज है माता देनी ना को बेटा मैं क्या आखा बया इनकी नब्ज की दाई खड़ी है दसाओ आदर स्पीकर की नब्ज का भी पता चल जा मैं कह इनकी नब्ज की था खड़ी वो अक्कर नाल ही सोच अल्लाह दा बहाना तवज्जो है तवज्जो रख थक तो नहीं गए मैं तो थक का बैठा मेरे थक के तो भाई मेरी बात से बैठी है ए घंटों वाला है मैं तो तो नहीं आ गया भाई देर नाल वक्त दियो मैं तो भाई किस लिए आया बैठा इथे मैं तो तकरीबन 11 बजे आना गुस्से बस हाजिर हो गया दरूद पढ़ने वाले ढेर मेरे अकाबर हैं बोल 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 दरूद पढ़ने वाले ढेर कौन है मेरे अकाबर हैं अगर आजान नाल सलात पढ़न ते मेरा दोस्त नाराज हो जावे आके नहीं जना पढ़ सकेंगे कोई हर दी गल नहीं तवज्जो रखी तवज्जो रखी तवज्जो रखी आदा मियां क्या गाल है अगर पढ़ता तो सवाब तक कम है तो दरूद भी नहीं में पढ़ देना रब दा कुरान है या अय्युहल्लजीन आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा दरूद पढ़ो मेरे नबी दी जात ते सलाम पढ़ो रब आदा है पढ़ो तू पढ़न नहीं में देना मैं कह यार अगर है आयत पे ईमान रखता तब मेरी गाल तवज्जो नाल सुनदा वंजी अदा गाल कर मैं आख्या एक बंदा अजान दे विच सलात पढ़दा अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तरदा लहु तुसा उना कनु कुछ दियो मियां क्यों पढ़दे ओ आदा अल्लाह दा कुरान है या अय्युहल्लजीन आमनु सल्लु अलैहि व सल्लमु तस्लीमा मियां क्यों पढ़दे ओ आदा अल्लाह दे नबी फरमाइदन मन सल्ला अलैहि वाहिदन सल्लल्लाहु अलैहि असलम
जेड़ा एक बारी मेरे ते दरूद पड़े रब दा रहमतों ते नाजल करेंदा है। अमियां नबी फरमेंदा जेड़ा एक बारी मेरे ते दरूद पड़े उकू इतना सवाब मिलता है, जेड़ा इतनी बारी दरूद पड़े उकू इतना सवाब मिलता है। और मैं तुसा दसा उ बंदे को किवें रोक सकते हो? एक बंदा पिया खड़ा थिया उसा कहे नमाज दवा उ मेरे तक सलाम नहीं फेरना जे मेरे तक मैं पूरी तस्बीह दरूद पाक दी ना पढ़ गिना। मैं आख्या मियां क्यों पढ़ते? उसा कहे इस वास्ते कि अल्लाह दा कुरान आता है या अय्युह الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما। नबी मोहतरम फरमाइंदे अल बखील मन फकरतु इंदहु फलम यसल्ले अलै। ओ बंदा बहु बखील है जेने सामने मेरा जिक्र कीता वने पर मैंने ते दरूद न पढ़े। मैं आख्या क्यों पढ़ते? उसा कहे मियां जेरा सरकार दी जात ते दरूद न पढ़े ओ जन्नत दरा हथल गया। इस वास्ते मैं उस वेले तक नमाज ते सलाम नहीं फेरना जे वेले तक एक तस्बीह दरूद दी न पढ़ गिना। मैं मौलवी को आखसा ओए मुल्ला ओए आलिम ओए टोका यो टोका जो भी तू है मैं कुछ समझाना इस नु केड़ी दलील दे नाल तुरके से इस नु केड़ी दलील दे नाल आखसे नेमिया एक तस्बीह नमाज दे विच दरूद दी नहीं पढ़ सकता। एक बंदा आके के पहला कादा चार रकत वाली नमाज दे विच ज़ोहर दी या असर दी चार रकत वाली नमाज दे विच पहले कादा दे विच अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाह व बरकातहू अस्सलामु अलैना वाला इबादिल्लाह सालहीन आखिर तक पढ़न तो बाद मैं दरूद पाक पढ़ के बाद तीसरी रकत वास्ते खलोवणा। मैं इस मौलवी नु आखसा दलील दे। ओ आंदा है कि मैं रब दे कुरान नु पढ़या या अय्युहल लजीन आमनु सल्लु अलैहि व सल्लमु तस्लीमा। रब दा कुरान आंदा दरूद पढ़ो। मैं पैगंबर करीम दा फरमान सुनया अल फकील मन शुकर तो इंदो फलो यसल्ले अलैहि। मैं कमली वाले दा फरमान पढ़या मन सल्ला अलैहि वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा। जेड़ा एक वारी मेरे ते दरूद पढ़े रब दी तहराम तनाजल होंदी है। मैं कमली वाले दा सलाम एक जनाब जी इस वास्ते पढ़े कि रब दे पैगंबर फरमाइंदे इन लिल्लाह मलाइकातुन सय्याहीन फिल अर्ज। फरिश्ते फैल गए जमीन दे विच सैर करदे जे मैंने कोई दरूद पढ़ता है फौरन मेरी खिदमत दे विच पेश करदे। मैं आके इक केरी दलील दे नाल रुके से यलेमिया इत्था सलात नहीं पढ़ सकदा। ए ब्याह आखिर या आखसी कि यार इत्था ना पढ़। मैं आख्या क्यों ना पढ़े? आता ई वास्ते कि कमली वाले तू साबित कह नहीं। मैं आख्या अगर एक कमली वाले तू साबित कह नहीं तो जेरा तू करे ना खा वो साबित है। ईमानदार दसाओ भाई ए तो पढ़ दे स्पीकर दी नब्ज मालूम करन वास्ते ऊ दौरे स्पीकर। हां बोलो ए तो आप मनी बैठे किताब मेरे को मौजूद है अजान से कबल सलातो सलाम एदा सफा 5-6 है। एक किताब भाई फैजावत उवैसी ने लिखी निदाए या रसूल अल्लाह उदे सफा 250 ते लिखे सी इयागा। असा पढ़दे आ स्पीकर दी नब्ज चेक करण कीते ताके मस्जिदां दे विच 1-2-3 1-2-3 हेलो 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 दरूद पढ़ ले। मैं आख्या यार तवज्जो कर इस तू पता चल गया कि कमली वाले दा तरीका। अच्छा एक गल मैं तुसे दसो शिया अगर कौन आखे यार जेडी मैं अजान देना मैं ओदे विच आला अशहदु अल्ला मुहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद जवाब दे सके लेकिन आले सुन्नत देवबंद वाला शिया भी जवाब दे सकता है और इन्हां नाम निहाद सुनिया भी जवाब दे सकता है कि यार गल सुन जेड़ी सलाह पैगंबर करीम ने अजान नाल शुरू नहीं की थी जेड़ी सलात आमना दिलाल ने ना विच पढ़ी है ना बाहर पढ़ी है असा कोई नहीं पढ़नी। नबुवत पढ़े आ तो पढ़ ली हा नबुवत ना पढ़े तो असा उलानु असा जवाब दे लिया ते इनानु ए ए रुके जवाब दे। ईमानदार दसो शिया दा अगर इनादे नाल मुनाजरा हो जावे होया भी है शिया के यार गाल सुनो तू सब बाहर पढ़ गिंदे असा इधर पढ़ गिंदे फर्क का थोड़ा साडा तक कुछ बधाई तो तुसे ही खड़े वेते बधाई असे ही खड़े हिको जाए सब साहब पूरा आखो ए तमिया साडे नाल गाल करे तो देवबंदी सुननी करे तुसे तो साडे जावे पर फर्क अंदर बाहर दा है चोले ते बुनेल दा फर्क बस फर्क सारा
तुसा ते साकु इतराद के ना करो, क्या जवाब देसी? मैं क्या मैं ता जवाब दे सकना इस वस्ते के इमामुल अंबिया सरवरे कौनो मका राहते हो जहो रहमते अरसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जेडी जमात दित्ती है इंसानियत नु और एक दस छोड़िया कि इक्तदू बिल्लदैन मिन बादी अबी बकर व उमर, मेरे बाद अबू बकर उमर दी पैरवी करया है और पैगंबर करीम ने कुरबे कयामत हक जमात दी निशानी दसी मा अला अलैह व असहाबी, वो मेरे और मेरे सहाबा दे तर्ज अमल ते चलन आले लोगो से। मैं कह नबूवत ने सहाबा दा दामन तौनु मैनू फदा छोड़या कि इना दे पिछु पुरिया राशि जेड़ा ओ कामयाब है। जिस वेले पैगंबर दे सहाबा ने अजान तो पहले भी सलात नहीं पढ़ी, अजान दे विच भी सलात नहीं पढ़ी ते असां भी नहीं पढ़ी। साकू ते नबी डसेंदे खड़े ने कि इना दे पिछु रवा है। ए अजीब लोग है बिया सहाबा दा ना तक गिन गिनिए लेकिन मनण किया कि नहीं मैं तो चलो उन्हें जो कहीं ना ही पढ़ी तो मैं पढ़ता खड़ा ठीक है पढ़ता रहा। बस एक गाल याद रख, तू उन्हें नाल खड़ा थी से येरे अंदरू बधाई खड़े याद रख। अगर सहाबा के पीछे आना है, सहाबा के नक्शे कदम पे आना है, सहाबा के साथ अपना अशर चाहते हो तो फिर अमल भी सहाबा वाला और अकीदा भी गाल जी चुटुरिया में उठाई आया वा गाल मुकावा। मैं आखिया अकीदा भी सहाबा वाला ते अमल भी उठू नहीं। मैं जिस फिका हनफी नु मनना वाला मैं नु फिका हनफी ने जो अकायद समझाए वो भी सहाबा वाले, जो नजरियात समझाए वो भी सहाबा वाले, जो अमल दिता है वो भी। बोलो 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 अपने घर की चौखट बनवानी है, मजदूर मिस्त्री को छड़े फरमाया ए चाक ही नो लकड़ी ते बाहर मनासे जंगल च वेंदे है उथा बड़े सो जुत्ती ते बैठ। मैं पूछदा जनाबे अली अल मुर्तदा को हजरत उथा क्यों की दी वेंदे हो? नबी ते हर जगह ते मौजूद है, कमली वाला ता हर जगह बोल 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 हर जगह ते मौजूद है। अगर इथे ई वास्ते निवे बणेंदे पए कि कमली वाले दे नाल मेरा घर है और इथे ए मिस्त्री ठोक ठोक ले सी जेदे नाल कमली वाले को तकलीफ हो सी, हजरत जो उठा वेंदे पए वे उथे भी ता आका मौजूद। और तू समय तू दसाओ ईदा अकीदा हजरत अली नाल रलदा या तोड़ा अकीदा हजरत अली नाल? सैयदना अली दा अकीदा है कमली वाले दे करीब अगर कलाम कीता जावे ते सुन दे तू दरूद पढ़िया वने तो फरिश्ते घिर के सरकार की खिदमत पेश करे। और तू सा दसाओ तोड़ा अकीदा सैयदना अली यार रलदा या इन्हां दा रलदा? अमल देख अमल देख। ए आदा के मिलाद मना, मैं कह यार इस गुफ्तगु घंटा भर हो सकती है लेकिन वक्त नहीं है, मैं किदा ही और सफर करना, लेकिन इतनी गल याद कर अगर मेरे पद सहाबा ने ओ मिलाद का तर्ज नहीं दिता जेड़ा तू लई बैठा ते असा मिलाद मने ते असा ए के नहीं मने दे याद रखाए ई ते वत कदी वक्त मिलया ते मैं तब दसे सा मिलाद का माना होता है जमना जमदा इंसान है ए नबी साई को इंसान ही नहीं मनेदा ए की में मिला नबी साई को ए इंसान तवज्जो रख। एक कोट मिठन दा एक बंदा गुजरे जी को सनेदर मोहम्मद यार फरीदी ए ओ बंदा है जे को शाबशा मौलवी अहमद रजा खान बिच अगर मेडी गल ते एतबार ना आवे फैजान ए आला हजरत चाके देख उने विच क्या लिखे है मोहम्मद यार फरीदी इत मिलन की थे मौलवी अहमद रजा खान को ओदे कोलो किया है ओ मिंबर ते बिला के आख्या के यार तकरीर कर ई खुतबा पढ़े है जे वेले अहमद रजा ने खुतबा सुनया उठया है उठी के हार चाहते सी इने गल पाए सी आते वाह पंजाब दे खतीबो क्या तोड़ी शान है वत तारीफ तू की थी सी उदी जबान ही बंद थी इंदा पाख चला तो तू हवे ना कोई चंगा भला खुतबा पढ़े सी ते तू ही उठा तारीफा दे पोल पर देनी बोल ही नहीं सके एक लफ्ज़ भी अगर लह आया
अपनी किताब दीवाने मुहम्मदी सफ 149 ते लिखदा है थक चले गए नहीं हजरत थक चले गए नहीं मैं आंदा पिया हूं थोड़े मौजूद है थोड़ा थोड़ा कर रही है ना मैं सारे 149 सफे ते लिखदा है आदा जहाने आदमी समझा लिबासे आदमी पहना जहाने आदमी समझा मुसम्मिल बन के आए थे तजल्ला बन के निकलेंगे जिसे कहते हैं बंदा कुल हुवल्ला अदा जे को बंदा आदे वे कयामत दे दी खुदा बन के निकल सके और तू समय को दसो ए मखलूक मनेदा तू साक्षो के ए त इवे पीर हा इहो जे पीर त सकल इवे बोली वेंदे मैं का नाना पीरा दी गाल नहीं मैं इना दे मुलवाणिया दी गाल करदा मुफ्ती फायदा मत ओवैसी जेड़ा इना दे बकौल 4,500 किताबा दा मुसन्निफ है कोई आम आलम नहीं ओ अपनी किताब शायद समीथा नामे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सफा 205 ते लिखया है आता बजाते थे जो इन्नी अब्दुहू की बासरी हर दम खुदा के अर्श पर इन्नी अल्लाह वल के निकलेंगे आता ये ने सारी जिंदगी अलेंदे रहे कि मैं अल्लाह दा बंदा ओ कयामत अले दी रब बन के निकल से और तू समय को दसाओ ए मिलाद मनेदा जिंदगी रही इंशाल्लाह इथू तकरीर शुरू करे और थप्पा तो तुम्हारी पर्चियां नहीं है घंटा तकरीर दे लग गए हाजी अमदादुल्ला महाजर मक्की से थानवी शाह अब्दुल रहीम साहब बरेली कहते हैं कि इन उलमा किराम ने मिलाद मनाई है क्या मिलाद मनाना जायज है बात सुनो मिलाद तो मानते ही हम ये तो मानते नहीं है मिलाद लेकिन हजरत थानवी और दीगर बुजुर्गों के बारे में याद रखें हजरत थानवी पहले मिलाद की मजलिसों में जाते थे लेकिन बाद में खुद ही इसकी तरदीद पर पूरी किताब के अंदर दलायल लिखे कि ये ठीक नहीं है या कि खुद मुशाहदा करके देखा है कि ये मजलिस है इनमें खराफात समाणियां मर्द इकट्ठे थे खड़े अल्लाह ताला तो आपको समझ रहे तो हूँ इतने वे जी पर्चियाँ इतने लीतियाँ ने मैं कह कुछ सुनामी है बरेलवी कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ रूह हाजिर नाजिर है न सिर्फ जसद अंसरी बल्कि आप हकीकत मुहम्मदिया के एतबार से हाजिर नाजिर है मैं आदा यार गाल सुन हकीकत मुहम्मदिया नाल हाजिर नाजिर है एक आयत कुरान दी चपड़ अल्लाह का कुरान आके हकीकत मुहम्मदिया हार जा ये ले आयत पढ़ना है उनकी जिस्म वाली पढ़ता है तो मुराद उकू गिनता है इंदा हाल देख अगर एक शहर है त्री जाते मौजूद है ए हर त्री जाई ते मजदूर मजदूर हा ओ मौजूद थी गया तो मैं कह मिया करामतन रब किसी को किथाई पूजा छोड़े इदा कोई इंकार कहनी इदा इंकार एक रब कहे को कुदरत कहनी दी थी ताकत कहनी दी थी कि ओ हर जात में मौजूद थी गई मेरे लिए हजरात कहते हैं हदीस में है कि मेरी उम्मत कभी शिर्क नहीं करेगी सवाल है अगर शिर्क नहीं करेगी तवज्जो रखे अगर शिर्क नहीं करेगी तो मौलवी अहमद रजा खान ने वो हदीसें क्यों नकल की है कि हुजूर ने शिर्क से डराया मौलवी अहमद रजा खान ने आप लिखे अहकाम शरीयत दे विच जेड़ा इमाम किसे अपने जानने वाले मुक्तदी दी खातिर रकू लंबा करे एक बारी सुभान रब्बिल अजीम ढेर चाके उन दे शिर्क का खौफ है कि मुशरिक थी बने तो जेले शिर्क हाई कहना पर मुशरिक की थी ना पीर मेहर अली शाह लिखे कि बुत परस्ता मुशरक दे नाल मुशाबे जेड़ा कब्र ते मन के मंगदा है हजरत बाबा गुलाम फरीद चाचण वाले लिखे जेड़ा पीर कनु मंगदे ने मुशरक लो मैं तो नहीं आदा या अपने आदे पर ही पूछ के कहते हजरत जनवी शहीद अशरफ सियालवी से मुनादरा किया था और हार गए थे अशरफ सियालवी बेचारे को इन मुनादरे च पघर छुटे इनके उनको खुतबा ही याद जाके देख हिनो मुनादरा जंग जेड़ा हर तकरीर ते नामद होवन सल्ली अला रसूल अल करीम पढ़े ਉਹ ਤਾਂ ਹਰ ਗਈ ਹੈ ਜੇ ਕੋ ਖੁਤਬਾ ਯਾਦ ਨਾ ਰਵੇ ਉਹ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਈ ਚਾਹਤ ਲਿਖਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉੱਥਾ ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਦੇਂਦਾ ਪਿਆ ਇੱਥੇ ਵਕਤ ਖਤਮ ਥੀ ਗਿਆ ਹੀ ਉਹ ਜੋ ਉੱਥਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ ਤੂੰ ਜਿੱਤ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਸਾਫੀ ਤਾਂ ਦੇ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਫੈਸਲਾ ਅਖੀਰ ਤੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ 1979 ਚ ਥੀਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਫੈਸਲਾ 1978 ਦਾ ਲੱਗਾ ਅਕਲ ਦੇਖੋ ਜਰਾ ਰੇਲੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਾਤ ਕੋ ਜ਼ਾ ਪੜੇ ਉਹ ਤਲਾਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪੀਰ ਮਹਿਰ ਅਲੀ ਕੋ ਪੁੱਛ ਕਿ ਨੂੰ ਉਹ ਆਦਾ ਹੈ ਜਮਹੂਰ ਉਮਤ ਮੁਸਲਮਾ ਮੁਸ਼ਾਬੇ ਵਜ਼ਾ ਪੜਦੀ ਹੈ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਣੇ ਕੀ ਇਬਤਦਾ ਕਬ ਸੇ ਹੋਈ ਇਹ ਇਜਾਦ ਕਿਸ ਨੇ ਕੀ
बाकी रहा इब्ने जौसी, इब्ने जौसी तुसा आप नहीं वे मने दे के ओ मुतशद्दद आई कि नहीं मुतसाहिल बने दे वेखी दाई कुछ जेड़ा मुतशद्दद बंद होवे ओ नेता काल दा वैसे पार करे जेरी मिलाद ओवे लिहाई उस मिलाद दे विच ए खराफात कहना जेड़िया तुसा हुण शुरू की थी खड़े वे ओ होर आई ए होर हमारे बाद उलमा कहते अहमद रजा को काफिर न कहो कि हमारे बड़ों ने काफिर नहीं कहा, हम भी उसे काफिर नहीं कह रहे, लेकिन इतना बता रहे हैं कि अहमद रजा अपनी तारीरों से काफिर बनता है। हम नहीं कह रहे अपनी तारीरों की जद में खुद फंसता है, हम नहीं कह रहे। बरेली अदालत इमरान टोकी की तरफ से चैलेंज है, कोई देवबंदी मेरे साथ मुलाकात करने के लिए तैयार नहीं। लानतुल्लाह अलैका, टोके को आखो मियां तैयार थी तारीख तू सचा गिनो टोके कन जेरी तारीख मियां टोका तो आपको देवे जा उ तारीख ते हजरत तशरीफ फरमान मुफ्ती साहब इनना राबता कर किना है अस हाजिर थीवे सो और टोके को आखो हिक्का शर्त जेरा हर गया अस असली टोका उते चला दो अस को वंजन कहने बरेलवी हजरत बरेलवी हजरत का सभी के मुतल्लिक अवाम इनकी उनको पता नहीं है, अवाम के मुतल्लिक कोई ऐसी बात नहीं, बिल्कुल ठीक है सभी इनकी कोई हक नहीं। जनाबे के फौरन बाद दुआ से मना करने वाले फकला हजरात के हवाले दें, काफ़ी सारे हवाला जात मौजूद हैं, लफुल मुफ्ती वसाइल में भी मौजूद है और फतावा बजाजिया के अंदर भी है और मौला सरफराज खान सत्तर रहमतुल्लाह ने कई सारे फुकहा के कौल मुल्ला अली कारी के नकल किया है, मिश्कात के हाशिए पे है कि लायदूबाद तस्लीम सलाम फेरने के बाद दुआ नहीं मांगनी चाहिए। फुकहा का हवाला काफ़ी सारे मौजूद है, शेख अब्दुल हक मोहम्मद का माना मफहूम बयान किया वो क्या है, आजाद फरमाए। देखो साईं तुसा सारे बैठे हो तुसा हाजिर हो गए हाजिर बोलो हाजिर तुसा जो बैठे हो हाजिर कह रहे बोलो हाजिर तो दे बैठे वे कह रहे नादिर भी हो कह रहा हर बंदा हाजिर नादिर है इनके झगड़ा क्या सरकार भी जेठ मौजूद है हाजिर है कह रहे बेशक बोलो बेशक और तेरा नाम है अमाल पेश थिंदा को दे दे है कह रहे बेशक नादिर भी ठीक है हाजिर भी ठीक है झगड़ा ਤਈ ਗਾਲ ਚ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਭਾਈ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਆਦਰ ਨਾਦਰ ਹੋ ਆਕਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮਕਾਮ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮੌਜੂਦ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਮਾ ਅਮਾਲ ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ ਥੀ ਲੋਕ ਦੇ ਦੇ ਵੀ ਹੈ ਝਗੜਾ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਹਰ ਜਾਤ ਹੈ ਕਰ ਤੂੰ ਹਰ ਜਾਤ ਦੀ ਗਾਲ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਟੋਕਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਸਲਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਔਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਗਲਤ ਹੋ ਤੋ ਟੋਕਾ ਗਰਦਨ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਰ ਦੋ उसको कहो ठीक है मैदान में आ जा तो पता चल जाएगा तेरा मसला ठीक था या गलत है। मिलाद मनाना जल से जुलूस निकालना शरीयत में क्या हुक्म है ये ठीक नहीं है, लेकिन बाद जुलूस सियासत पर निकाले जाते हैं। अगर हम हर जगह इन जुलूसों को जायज समझते तो हम हर जगह निकालते, लेकिन बाद जगह सियासत पर निकाला जाता है वो इससे खारिज है। हजरत आपने उकाला की तकरीर अगर अहमद रजा ने अपनी किताब में लिखा कि मेरे दो बेटे आला नस्ल के कुत्ते हैं, ये किस किताब में है? अनवार रजा नामी किताब सफा 257 फैजान आला हजरत, उसमें भी ये बात मौजूद है। और एक किताब और है ज़ियाए हरम का आला हजरत नंबर, उसमें भी ये बात लिखी हुई है। कुरान पाक में जिस जगह भी इल्म गैब की रफी हुई है वो इल्म ज़ाती की रफी है, ना कि इल्म अताई की। इसका जवाब क्या है जो बंदी हजरात के पास, भाई देखो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो इल्म दिया है वो रब की अता थी या ज़ाती है?
رب کیا تھا عطا تھی نا ذاتی علم تو کسی کے پاس ہوتا ہی نہیں ہے سوائے رب کے کسی کے پاس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بہت سارا علم دیا لیکن اس کو علم غیب نہیں کہہ سکتے اس لیے کہ علم غیب اس کے علم کو کہا جائے گا جس کا علم ذاتی و بہامن رضا نے خود ملفوظات صفحہ 317 پہ لکھا ہے علم اور غیب کا لفظ اکٹھے آ جائے تو اس سے مراد ذاتی علم ہوتا ہے تو جس کا علم ذاتی ہے اس کے علم کو کیا کہو علم غیب کہو جس کا علم ذاتی نہ ہو اس کے علم کو علم غیب نہ کہو اگر تو اتنی بات مانتا ہے تو حضور کے علم کو علم غیب کہنا چھوڑ دے رونے ختم ہو جائے گا کیا ان حضرات کی اقتدام نماز ادا کرنا جائز ہے یا نہیں آپ کے اہل افتا کہتے ہیں کہ یہ بدتی ہے ان کے مولوی کیا ہے بدتی جانتے ہو بدتی بدتی اہل بدت ہے بدعات رسومات کریں انہاں دے پیچھے نماز پڑھن دا حکم ہے بدتی دی نماز اللہ قبول کہ نہیں کریں گا اگر نماز بنیامڑی ہوئے تو پیچھے لگے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے علاقے میں مولانا یوسف رضوی کچھ دن بعد آ رہے ہیں جو ٹوکے والی سرکار سے مشہور ہے اپنے واضح الفاظ میں ہر بیان میں ہمارے مسلک نیوبند ہمارے علماء کرام کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں ہر سوال کا جواب باقاعدہ ثبوت یعنی کتاب اور صفحہ نمبر بھی دکھاتے ہیں ہم حق پر ہیں آپ بھی ہمارے ان سوالوں کو جواب دیں آپ کی مہربانی ہوگی جنازے کے بعد دعا مانگنا جائز ہے کہ ناجائز ٹھیک نہیں ہے اس پر بات کر چکا ہوں آپ نور تھے یا بشر تھے یہ بھی کوئی سوال ہے آپ کا آپ مادہ خلقت کے اعتبار سے بشر تھے اور ہدایت کے اعتبار سے نور علی نور تھے ہم ویسے نور آمنہ کے لال کو مانتے ہیں جیسے یہ قرآن نور ہے اور یہ ویسے نور آمنہ کے لال کو مانتے ہیں جیسے جبریل نور ہے اب آپ بتاؤ سرکار کو ویسا نور ماننا جیسا قرآن نور ہے یہ عظمت کی بات ہے یا ویسا نور ماننا جیسا جبریل نور ہے یہ عظمت کی بات ہے جیسا قرآن بولو جبریل کا مقام گھٹے یا ودھے بہت گھٹے اونے نال سرکار کو تشبیہ دیتی وجہ ایک گل چنگی کہنی آگے کہتا ہے جی جو لوگ آپ کے نالائن پاک کے بینر جھنڈیاں لگاتے ہیں کیا یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے نہیں لگانے چاہیے سرکار کے نالائن ہمارے لیے برکت کے لائق ہیں نہ کہ یہ ہے کہ ان کو چوکوں اور چراؤں پہ لٹکایا جائے پھر وہ بارش اور آندھیوں میں وہ نیچے گرتے پھرے یہ چیز آپ کو روا ہے کتنی جگہ یہ زمین پہ گرے ہوئے پڑے ہوتے ہیں کتنی جگہ یہ گلیوں کے اندر پڑے ہوتے ہیں انہوں نے تو لگایا ایک دن اور اس کے بعد پھر ختم یہ ٹھیک چیز نہیں ہے ہاں محبت ضرور ہے لیکن محبت اسلاف کی طرح رکھو عقیدت اسلاف کی طرح رکھو یہ چیزیں اسلاف نے اگر نہیں آپ کو سمجھائی تو نہیں کرنی چاہیے ہر جگہ حاضر ناظر کے عقیدے کی وضاحت کر دے کر دی بریلی کے پیچھے نماز ہوتی ہے یا نہیں بالکل میں اس کا جواب دے چکا ہوں اور ایک بات پھر کہہ رہا ہوں مولوی ٹوکا ہو یا ٹوکا ہو یا شوکت سیالوی ہو یا چشتی ہو یا کوئی ہو اگر ہمارے مسلک کے خلاف بات کریں آج تو میں نے کچھ نہیں کہا سیدھی بات کر رہا ہوں میں نے ان کی غلاظتوں کو آپ کے سامنے نہیں رکھا کتابیں میرے پاس موجود ہیں لیکن میں نے ان کے عقائد ان کی غلط باتیں وہ آپ کے سامنے نہیں رکھی ہے آئندہ اگر کوئی آئے اور میرے اکابر پر تشنید اور تان اور قدغن لگانے کی کوشش کرے تو یاد رکھے مولوی احمد رضا کوئی زمزم سے دھویا ہوا نہیں ہے کوئی مشک عنبر سے نہایا ہوا نہیں ہے اگر میرے اکابر کو معافی نہیں ہوگی تو پھر مولوی احمد رضا کو بھی معافی نہیں ہوگی اکو چولہ اس آپ چاہ چھوڑے آئے تھے یاد رکھا ہے اکو چولہ اس آپ چاہے میں تو نہیں چاہے میں تو اور پاس چاہے اگر میرے اکابر کو معافی نہ ہو سی تو معافی کو بھی نہ ہو سی ایسا کچھ نہیں آتیا ایمان نال دسو مولوی احمد رضا کی کوئی عبارت کا کتابہ کہ وہ بچے نے گستاخی لکھی ہوئے تو میرے کو ہے لیکن نہیں پیش کی تھی امن نال رہو امن نال رہن دیو اپنے مسلک دی گل تسی کرو اساں وی کرن دیو لیکن ساڈے اکابر نو برا آکھسو تے اساں چھڑسا اگلی گل کسے نو تکلیف ڈھیر ہوے او دا وی ساڈے کول علاج ہے اگر کسے نو ڈھیر مناظرے دی کھورا پوٹی کرو ہے بن کے اپنے مولویوں کو دستخط کرا کے تحریر لایا وے اسا علماء دیوبند نو مناظرے دا چیلنج کردے ہیں
और तल्लू मौलवी ने दस्तखत लेटर पैड ते लिख के दे छोड़े हजरत नु दे छोड़ो उसे ले हजरत लिख के दे छोड़े सिर्फ उसे कागज ते के असानू तुम्हारा चैलेंज मंजूर है हुन अबूबा के वक्त तय कर नहीं सा जा तय कर नहीं सा ते मुलादरा कर नहीं सा बात लोगों नु पता चल गई सी कि सरकार नु मनन वाले कौन है ते सरकार दे बेअदब ते गुस्ताख कौन है गल ठीक है जी बिल्कुल इन्ने एक दूजे ते कीचड़ उछालन दी लोड़ कौन है अगर आराम आ जावे किसे ए थोड़ी जी गोलियां नाल ते स्प्रेन दीती है आराम आ जावे अच्छी गल है ਇਤਾ ਹੋਰ ਜਿਸ ਤੂੰ ਆਲਾ ਕਿਸਮ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਹੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹ ਦਿਸ਼ਾ ਚਾਹਦਾ ਉਹ ਵੀ ਨਾ ਆਰਾਮ ਆਵੇ ਸਿਹਤ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਮੁਰਾਦ ਵੀ ਅਸਰ ਕਰਨਾ ਜਾਣਨੇ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਲਮੇ ਚੀ ਅਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਢੇਰ ਹੈ ਦਲਾਇਲ ਚੀ ਢੇਰ ਹੈ ਔਰ ਬੋਲਣ ਚੀ ਢੇਰ ਹੈ ਕਿਤਾਬਾਂ ਚੀ ਢੇਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰੇ ਪੂਵੇ ਕੋ ਜੋ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਅਮਨ ਨਾਲ ਲੋ ਅਮਨ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦਿਓ ਜਿਹਨੂੰ ਢੇਰ ਤਕਲੀਫ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਯਾਰ ਕਰ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਉਹ ਬੈਣੇ ਉਹ ਆਖੇ ਇਹ ਬੈਣੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ ਮੌਲਵੀ ਆਵੇ ਉਹ ਕੋ ਆਖ ਯਾਰ ਕਾਲ ਸੋ ਅਸਾਂ ਬਹੁ ਗੱਲ ਹੀ ਸੁਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਇੱਥੇ ਨੂੰ ਨਗੀ ਤੋ ਕਸਾਂ ਦਾ ਯਾਰ ਇੱਥੇ ਤਾਰੀਖ ਲਿਖ ਦੇ ਇੱਥੇ ਚੈਲੰਜ ਲਿਖ ਦੇ ਉਲਮਾ ਦੇ ਬੰਦ ਕੋ ਇਹ ਬੇਈਮਾਨ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫਿਰ ਸਮਝਦਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਰਾਦਰੇ ਦਾ ਚੈਲੰਜ ਕਰੇਗਾ ਮੈਂ ਆਨਾ ਕਿ ਉਸ ਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਪੀਤੋ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਲਾਵੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਲਾਵਾਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਅਗਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਵਾਂ ਸਮਝ ਲਿਆ ਕਿ ਉਲਮਾ ਦਿਓਬੰਦ ਝੂਠੇ ਅਗਰ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਆਵੀਏ ਔਰ ਆ ਕੇ ਅਗਰ ਸ਼ਕਸਤ ਖਾ ਜਾਵੀਏ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਾ ਵਾਪਸ ਵੰਡਣ ਦੀ ਰਹਿ ਟੋਕਾ ਟੋਕੇ ਦੋ ਸੀ ਗਰਦਨ ਸਾਡੀ ਹੋਵੇ ਸੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹਾਰ ਜਾਵੇ ਤੇ ਟੋਕਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਘਰੋਂ ਲਾਇਆ ਹੋਣਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦਾ ਟੋਕਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਖੁੱਡਾ ਜਿਹਾ ਟੋਕਾ ਹੈ ਅਸਲੀ ਟੋਕਾ ਹੈ ਅਸਲੀ ਅਸਲੀ ਜੇ ਤੂੰ ਨਿਕਲਿਆ ਉੱਥੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰੇ ਸਾਡੀ ਖਿੱਚੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਟੋਕਾ ਲਾਇਆ ਆਪਣੇ ਅਸਾਂ ਉਹਦੀ ਖਿੱਚੀ ਦਾ ਇਹੋ ਚਲੀ ਸਾ ਉਹ ਆਖੋ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਬਸ ਸਿਰ ਲਾਵਣ ਤੇ ਮੁਰਾਦ ਰਹਿ ਅਗਰ ਗਲਤ ਹੋਏ ਉਸੇ ਸਾਰਾ ਸਿਰ ਪੂਲਾ ਛੋੜੀ ਤੇ ਅਸਾਂ